बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल आसान रेसिपीज़। आज हम बना रहे हैं बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार से ये रमज़ान स्पेशल स्नैक्स जो कि खाने में बहुत ही मज़ेदार है। उनको बनाना बहुत ही आसान है, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बन के तैयार होते हैं। वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दिए और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए ये मज़ेदार से स्नैक्स बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने 400 ग्राम आलू लेके उनको बॉईल करके ठंडा कर लिया, उनका छिलका उतार लिया है। अब एक मैशर की मदद से उनको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। बहुत अच्छे तरीके से इनको मैश करेंगे। आलू हमारे मैश हो चुके हैं। अब इसमें एक चॉप की हुई शिमला मिर्च शामिल कर देंगे। एक मीडियम साइज का टमाटर लेके उसके बीज रिमूव कर दिए हैं, उसको भी चॉप करके शामिल कर दिया है। और साथ ही एक स्मॉल साइज की प्याज लेके उसको चॉप करके शामिल कर दिया है। 1 टीस्पून इसमें नमक शामिल कर देंगे। हाफ टी स्पून इसमें धड़ा मिर्च शामिल कर देंगे यानी कि चिली फ्लेक्स। हाफ टी स्पून इसमें पिसी हुई लाल मिर्च शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून जीरा शामिल कर देंगे। 2 टीस्पून इसमें पिसा हुआ साबुत धनिया शामिल करेंगे। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। स्पाइसेस आप इसमें अपनी मर्जी से कम या ज्यादा कर सकते हैं। तो मिक्सिंग हमने बहुत अच्छे तरीके से कर लिया। अब इसको एक साइड पे रखते हैं। एक बोल ले लेंगे, उसमें 2 से 3 टेबलस्पून मैदा शामिल करेंगे और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करते हुए इसकी हमने एक स्लैरी तैयार कर लेनी है। पहले थोड़ा सा पानी शामिल करके इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, इसकी गुठलियां खत्म करेंगे और फिर इसमें थोड़ा सा पानी और शामिल कर लेंगे। तकरीबन आधा कप पानी शामिल किया हमने 3 टेबलस्पून मैदे में। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, इसको एक साइड पे रखते हैं। और अब ये मेरे पास समोसा पट्टी है, ये बाजार से इजीली मिल जाती है। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरह से हमने इसकी कटिंग करनी है और अब इस तरह से इसको रोल करके इसको छोटे छोटे पीसेस में हमने कट कर लेना है। इसे हमने जो अपने स्नैक्स बना रहे हैं उनकी कोटिंग करेंगे। तो नाइफ की मदद से इस तरह से छोटे छोटे कट कर लेना है हमने। देखिए इस तरह से मैंने इसको छोटा छोटा कट कर लिया है। इससे हम कोटिंग करेंगे स्नैक्स की। सारी समोसा पट्टी को मैंने ऐसे ही कट कर लिया है। ये ब्रेड क्रम्स के तौर पे हम इसको इस्तेमाल करेंगे। अब जो हमने फिलिंग बना के रखी है उसमें से थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेंगे और इसको शेप दे लेंगे। शेप आप इसकी अपनी मर्जी से कोई भी दे सकते हैं। मैं इसको गोल टिक्की की शेप दे रही हूँ क्योंकि ये सबके लिए बनाना आसान होती है। तो इस तरह से हमने इसको शेप दे लेनी है। तो ऐसे ही हम सारे इस मिक्सचर की शेप तैयार करके रख लेंगे। देखें सारी शेप्स जो है वो तैयार हो चुकी हैं। देखें माशाल्लाह इतने से मटेरियल से कितनी ज़्यादा हमारी जो है ये टिक्कियाँ बन के तैयार हो गई हैं। अब जो ये स्लैरी बना के रखी है इसको एक दफ़ा से फिर हल कर लेंगे ताकि ये मैदा नीचे बैठ ना जाए। तो एक एक जो है इस टिक्की को लेंगे, इसमें डिप करेंगे और अब ये जो समोसा पट्टी की हमने कटिंग करके रखी है इसमें अच्छी तरह से इसको लपेट लेंगे। सारे कटलेट्स के ऊपर अच्छी तरह से इस तरह से हमने इसको दबा दबा के तो इसके ऊपर चिपका देनी है। हर साइड से कोट कर लेंगे इसको। देखिए इस तरह से हमने इसको सारे के ऊपर लगा लेना है। ये हमारी एक बन के तैयार होगी है। ऐसे ही हम दूसरे भी बना के तैयार कर लेते हैं। और इसी दौरान अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर लाजमी कर दिया करें। अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया और इसके लिए हमें ज़्यादा तेज़ गर्म ऑयल नहीं चाहिए। मीडियम टू लो हीट पे इनको फ्राई करेंगे और ऑयल भी आपका मीडियम ही गर्म होना चाहिए। तो अब एक एक करके इसमें रखते जाएंगे और आप देख रहे हैं कि ऑयल हमारा ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं है। बिल्कुल मीडियम टू लो हीट पे इनको फ्राई करेंगे, तभी जो है ये हमारे स्नैक्स जो है बहुत क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। 2 से 3 मिनट तक एक साइड से फ्राई होने देंगे, फिर हम इनकी साइड चेंज कर देंगे।
दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हमने इनको फ्राई करना है। इनकी साइड चेंज करते रहें 1 से 2 मिनट के बाद, और जब तक ये क्रिस्पी फ्राई नहीं हो जाती तब तक हम इनको फ्राई कर लेंगे। इनके ऊपर अच्छा सा गोल्डन कलर आना शुरू हो गया है। देखिए बहुत ही क्रिस्पी ये हमारी फ्राई होकर तैयार हो चुकी है। अब हम इनको निकाल लेंगे। शाम की चाय में भी ये स्नैक्स जो हैं बहुत ही मज़े के लगते हैं। इसके अलावा आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। रमज़ान में अफ्तारी के लिए भी एक बेहतरीन रेसिपी, आप इसको अफ्तारी में बनाकर ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही मज़े के, बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। देखिए माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत लुक आई है, और आपको देख के ही अंदाज़ा हो रहा कि ये कितने क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं। अब हम इनको सर्व करेंगे। आप इनको केचप के साथ या हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। देखें कितनी आसानी के साथ कितने मज़ेदार हमने स्नैक्स बना के तैयार किए हैं। आप इसको बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितने क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं। कि ऊपर से बेहद क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट है बिल्कुल। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। आने वाली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।